गर्मी का मौसम था। सूरज आग बरसा रहा था और सब प्यास से बेहाल थे। तोता सोचने लगा, अगर मैं बर्फ बेचूं तो कुछ पैसे कमा लूं और खाना खरीद लूं। वह पहाड़ की ओर उड़ गया, वहां से थोड़ी बर्फ लाई और गांव में आकर आवाज लगाई, ठंडी ठंडी बर्फ ले लो। बच्चे दौड़ पड़े। देखते ही देखते सारी बर्फ बिक गई। तोते ने पैसे से फल खरीदे और चैन की सांस ली। मुस्कराकर बोला, मेहनत की ठंडक सबसे सुकून देती है।